अब गिने चुने वर्षों में पाकिस्तान भारत हो, बांग्लादेश भारत हो, चीन के पास खिसकी धरती भारत की धरती हो, मानसरोवर कैलाश भारत के तीर्थ हो, सत्य समन्वित सामंजस्य के बल पर भारत अखंड हो। हमने क्या कहा? सुनिए, कोरी भावुकता मत समझिए। गिने चुने वर्षों में पाकिस्तान भारत हो, बांग्लादेश भारत हो, चीन के पास खिसकी धरती भारत की धरती हो, मानसरोवर कैलाश भारत के तीर्थ हो, सत्य समन्वित सामंजस्य के बल पर शीघ्र ही भारत अखंड हो। पाकिस्तान से आवाज आ रही है, हमारे पूर्वज क्षत्रिय थे, बलपूर्वक उनको मुसलमान बना दिया गया। पाकिस्तान से आवाज आ रही है, अमेरिका से आवाज आ रही है, हमारे पूर्वज हिंदू थे। गुलाम नबी आजाद कहते हैं, हमारे पूर्वज कश्मीरी पंडित थे। सबके पूर्वज का नाम सनातनी वैदिक और हिंदू है। तो उसे प्रेम नाल दसो, पंजाबी में बोले हैं तो। अब प्रेम पूर्वक बताइए, मोहम्मद साहब के पूर्वज कौन थे? ईसा मसीह के पूर्वज कौन थे? सबके पूर्वज सनातनी वैदिक और हिंदू थे। प्रतीक्षा मत कीजिए कि आपको कोई हिंदू बनाने आवेगा। मुस्लिम तन डंके की चोट से घोषित करो, हमारे पूर्वज हिंदू थे, हम हिंदू हैं। क्रिश्चियनों, डंके की चोट से कहो, हमारे पूर्वज हिंदू थे, हम हिंदू हैं। तो पूर्व जन्म में आस्था रखता है, पुनर्जन्म में आस्था रखता है, परलोक में आस्था रखता है, उसका नाम हिंदू है। अपने जीवन में हीनता, दीनता, दरिद्रता को मत पनपने दें। व्यावहारिक धर्म